क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है, और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि हम इसे रोके कैसे? तो पहले ये जान लो कि हिचकी क्यों होती है। तो अगर आप भूखे भेड़िया की तरह खाओगे तो हिचकी आनी पक्की है, और अगर ठंडा गर्म एक साथ खा लो तब भी हिचकी, या फिर बहुत जोर जोर से हंसने पर भी हिचकी। तो अब इसे रोके कैसे, आइए बताता हूँ। तो सबसे पहले एक डीप ब्रीथ लो 10 सेकंड तक, जिससे आपके लंग्स का ये नीचे वाला मसल शांत हो जाता है, जो हिचकी का एक बड़ा दुश्मन होता है। और अगर डीप ब्रीथ से भी हिचकी कम ना हो तो ठंडा पानी पियो, लेकिन गला फाड़ के नहीं, बल्कि थोड़ा थोड़ा करके, या फिर अपने कान बंद करके पानी पी लो, हिचकी कम हो जाएगी। लेकिन हम इंडियन समझते हैं कि हमें कोई याद कर रहा है इसलिए हिचकी आ रही है।